जैसे ही बच्चों रणथंभौर का नाम आता, मुझे सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान का नाम अपने आप ही याद आने लगता है, क्योंकि बहुत बार प्रश्न सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान में आया है। और जब सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान की बात करते हैं तो केवलादेव घाना पक्षी विहार की चर्चा करना जरूरी हो जाता है। पक्षियों का स्वर्ग कहा गया है। बर्ड सेंचुरी भारत की सबसे बड़ी कौन सी है? केवलादेव घाना, जिसे हम भरतपुर पक्षी विहार भी कहते हैं, बर्ड सेंचुरी कहते हैं। भरतपुर में स्थित है। भरतपुर जो है वो डिस्ट्रिक्ट है एक। तो हम घाना पक्षी विहार कहें, केवलादेव घाना पक्षी विहार कहें या भरतपुर पक्षी विहार कहें, एक ही बात है।